we are any light, but our sun is over here. Our sun and the nearby stars, they are in a dark area or a dark region in the space. Or aju baju mein, there are lots of big clouds of hydrogen and there are stars present over there. So let's see, when we go even further, this is what we call as our Milky Way spiral galaxy. So ye Milky Way spiral galaxy is around 1 lakh light years. Yahan se yahan light jaane ke liye, it takes around 1 lakh years for light. So it is so huge. Aur yahan pe in the center, not actually Milky Way ka center, but green square ke center mein, we have the sun. And our sun Milky Way mein ek baju mein hai. It is 2/3 away distance from the center of the Milky Way. And like this, we are seeing lots and lots, thousands and millions of stars in our Milky Way galaxy. So this galaxy we call as the Milky Way. This is a spiral galaxy, and it is our sun, our solar system, Earth is in this galaxy. And at night, when we look at stars, we are looking at stars here, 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 here. So all directions, the night stars we see are all from our Milky Way galaxy. But is this the end of the universe? No. Let's take a jump of 10. We go ahead and see what more can be seen. At 1 million light years away, green square mein hamara Milky Way galaxy hai. And on the left, we see two small galaxies. These are called as the Magellanic Clouds. Jo chote chote galaxies hai, aur Milky Way ke satellite galaxies hai. Jaise Earth ka satellite is Moon, waise Milky Way ka satellite is Large Magellanic Cloud or Small Magellanic Cloud. Unfortunately, ye India se nahi dikhta hai. We cannot see them from India. But you can go to Australia or South America or South Africa. From there, you are able to see these two galaxies in the night sky. So very interesting objects to see. Let's take a jump of 10 and go ahead. At a distance of 10 million light years away, we have a Milky Way galaxy, and lots of galaxies are to be seen. And when we go ahead and compute what we have done, humne 20 years back, ek Hubble naam ka space telescope, we sent it in space. Now this telescope is at a height of around 400 kilometers from Earth, aur ye telescope Earth ke around ghoom raha hai continuously 20 saal se. And what it is doing, it is actually capturing space and taking photos. Abhi is Hubble Space Telescope ne, it has taken very beautiful photos, and let's see what it shows. Once it has taken this picture, it is given me this image. So what do we see in this small image? This small image is nothing but the small image in the sky, which is approximately the size of the planet. Hello. Yes. Sir, I think somebody tried to push his or her screen. That's why your presentation is not visible to us. We can see you. Okay. Somebody disturbed me. Yeah. I'll just reshare my screen. So maybe that will be easier. Let me reshare my screen. Okay. Okay, is this visible now? It's just pulling up. Yeah. Okay, thank you. Great. So I'm going to go ahead now, and if you're able to see, ye jo hai, this is Earth, and we are having the Hubble Space Telescope, and this Hubble Space Telescope ne sky ka ek chota sa area, which is the full size, full moon ka size ka area ka picture liya, and what it saw, it actually saw something like this. This is the image called as a Hubble Deep Field View. And what we see, lots of dots. So a lot of people will think there are a lot of stars. Actually, there are only 4 stars in this image. Something like, I think this plus sign, this is a star. Parimalji, sorry. I do not know who is he or she trying to push screen and again disturbing your presentation. Okay. Who is Snehal Bhaiya? Okay, I'm going to resume presenting, and let me know if that is visible now.
Guys, I just request everyone, if you don't want to join or you're not interested, you can just log out. But I mean, don't stop the presentation in between or make changes, please. Okay. So I understand everyone is able to view the screen. Yeah. Yeah. Okay, great. So just stop me if the screen is not visible and we'll take some action then. Okay. So if you are able to see the screen, there are like 10,000 galaxies in this image. And there are only 3 or 4 stars that are there. Everything else we see is actually a galaxy. And what we have found that sky ka pura area is 360 degree. This is only like half a degree sky. So half a degree sky mein there are 10,000 galaxies found like this. Sir, sorry. Oh, I do not know. Luis Snail Bhaiya, organizers can just simply throw out that person. सर सर मैंने उनको स्किप कर दिया है, 2 बार किया, रिमूव किया, फिर भी वो ऑटोमेटिकली एक बार ऐड हो जाते गूगल मीट में तो ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। सॉरी फॉर दैट मैटर सर, मैंने काफी लोगों को स्किप किया है, काफी लोगों को रिमूव किया है। आई थिंक पता नहीं ये स्टूडेंट कहाँ से है, बट इतना अच्छा जब बात चल रही हो उसकी। जी, जी सर, ऑफकोर्स सर। Okay, so I just hope, abhi dikh raha hai screen? Yes, sir. Okay, great. So I hope the person will allow us to go ahead. So dekhte hai, a lot of galaxies we are able to see. And what Hubble is doing right now? Hello? Only your face is seen, not your screen. Okay, I'll just reshare. Just give me sir, pin kijiye aap, sir. Sir, pin kijiye. Okay. ओके ये दिख रहा है राइट? यस सर। यस ओके वेयर डू आई पिन दिस नाउ, यू कैन जस्ट हेल्प मी विद दैट। या ओके आई थिंक इट शुड बी वर्किंग नाउ। ओके सो लेट्स गो अहेड। यहाँ पे जो हमें गैलेक्सीज दिख रहे हैं, ऐसे बहुत सारे गैलेक्सीज। सो अभी करेंटली सॉरी नहीं आ रहा है ये। अच्छा, कोई नॉनसेंस एलिमेंट है, फिर से उसने वही काम किया है। ओके लेट मी चेक इफ आई हैव एन ऑप्शन। सर मुझे स्क्रीन दिख रही है। या बट एक्चुअली प्रेजेंटेशन दिख रहा है क्या आपको? यस सर, प्रेजेंटेशन भी दिख रहा है बट नॉट टू एवरीबॉडी। ओके लेट मी जस्ट रीशेयर वंस एंड सी। नहीं सर, जिन लोगों को नहीं दिख रहा है, रिक्वेस्ट टू ऑल, आपको ये प्रेजेंटेशन जो सर है उनका 2 जॉइनिंग है आईडी से, तो आप जो प्रेजेंटेशन दिख रहा है उसके ऊपर जाके आप उसको पिन कीजिए, वो साइड में दिखता होगा आपको, तो आप पिन कीजिए उसको, तो आपको प्रेजेंटेशन दिखाई देगा। ओके अभी मैं स्क्रीन वापस शेयर कर रहा हूँ, लेट मी नो अभी दिख रहा है स्क्रीन? यस सर विजिबल। ओके ग्रेट सो आई थिंक वी विल गो अहेड नाउ। तो इसमें वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, क्योंकि अभी स्पेस का द मेन थिंग दैट एवरीवन इन एस्ट्रोनॉमी इज डूइंग, दे आर कैप्चरिंग ऑल डिफरेंट गैलेक्सीज इन स्पेस एंड ट्राइंग टू सी हाउ मेनी गैलेक्सीज आर देयर, और उसका एक यूनिवर्स का मैप बनाने का काम चालू है। So what they are doing is they are actually capturing lots of these deep sky images and creating a catalog of galaxies. Now what is it Hubble ne hame kya kya dikhaya hai? So Hubble has shown us ki there are lots of blue color stars, white stars. So mostly the white and blue stars jo hai, they are all young stars, very young. Abhi hamara sun jo hai, that is a middle age, buda star hai, kind of going on its old age. Then ये रेड कलर के स्टार्स जो दिखते हैं रात को हमें, those are mostly old age stars. तो हबल के इन इमेजेस में से what we are able to see that stars are blue, yellow and red, different color stars. And it has taught us that these stars, वो कहाँ दिखते हैं? They are in big galaxies, different shape of galaxies.
एंड दे आर मोस्टली स्पाइरल बार्ड गैलेक्सीज है, अलग अलग शेप के इरेग्युलर गैलेक्सीज है. ऑल दीज गैलेक्सीज आर हेल्ड टूगेदर बाई ग्रेविटी एंड लाइक वन गैलेक्सी कैन हैव अ मिलियन टू ट्रिलियन स्टार्स. सो वॉट डज अ गैलेक्सी कंटेन? लॉट्स ऑफ डस्ट है, गैस है, नेबुलाज है एंड लॉट्स ऑफ स्टार्स. ऑल ऑफ देम आर पुल टूगेदर इंटू वन सिंगल डिस्क स्ट्रक्चर जिसको हम गैलेक्सी बोलते हैं. सो दीज आर गैलेक्सीज एंड इन दीज गैलेक्सीज वी ऑल्सो हैव नेबुलेस जो हाइड्रोजन गैस के बड़े बड़े क्लाउड्स है और इन क्लाउड्स में देर आर स्टार्स आर बॉर्न. यहां पर हम उसको नेबुलास बोलते हैं, गैशियस क्लाउड्स. एंड इन दीज क्लाउड्स न्यू स्टार्स आर बींग बॉर्न. तो लाइक आई वॉन्टेड टू शोकेस इज नेबुलास होते हैं, वो नेबुलास विल बिकम स्टार्स. छोटे छोटे स्टार्स जो है लाइक अवर सन इज इन दिस कैटेगरी. सन विल लिव इट्स लाइफ, वो एनर्जी एमिट करेगा आहिस्ते से, सन का फिर एक रेड ड्वार्फ बनेगा एंड देन इट विल डाई एज अ ब्लैक ड्वार्फ और अ व्हाइट ड्वार्फ. तो छोटे स्टार्स का लाइफ आई मीन इट इज नॉट वेरी एक्साइटिंग, बट थोड़े से बड़े स्टार्स है जिसमें बहुत सारा गैस है, इट हैज ह्यूज अमाउंट ऑफ गैस, दोज विल बिकम बिग स्टार्स एंड दे विल लिव इट्स लाइफ, दे विल बिकम रेड जायंट्स and then they will die in a way called as a black dwarf. So our sun is somewhere in this cycle, one day it may become a red giant. But there are stars which are so huge, 100 times the size of the sun, those stars will become really big and they will become super giants. And when they die, they explode, they have something called as a black hole or a neutron stars. So what you have to remember is, just like humans, humans also have a birth, they live and they die. Stars also have a life cycle. Stars also are born, they live and then they die. And one of the ways in which the stars die can be different ways. Now if you just compare the size of the stars, sun hume dikhta hai din mein, we are able to see the sun, okay, it gives huge amounts of energy. But usse bhi bada ek star hai called as Aldebaran. Ye star इंडियन लैंग्वेज में हम उसको रोहिणी तारा बोलते हैं, रोहिणी. सो रोहिणी स्टार हम रात के स्काई में वी आर एबल टू सी विद द नेकेड आई, व्हिच इज बिगर देन द सन. उसके बाद में मृग नक्षत्र में देयर इज अ स्टार कॉल्ड एज रिगेल, राजन्य कहते हैं इंडियन लैंग्वेज में. वो राजन्य स्टार ऑल्सो वी कैन सी विद द नेकेड आई, व्हिच इज एक्चुअली मच बिगर देन सन. उसके बाद में हम नाइट स्काई में एक स्टार देखते हैं एंटेरेस, जिसको हम ज्येष्ठ का तारा बोलते हैं, ज्येष्ठ. ज्येष्ठ यानी सीनियर. तो वो स्टार इज लाइक 100 टाइम्स बिगर देन द सन. एंड देन मृग नक्षत्र में काक्षी, काक्षी नाम का ये स्टार है जिसे हम इंग्लिश में बेटलग्यूज कहते हैं. दिस इज लाइक सो ह्यूज, 950 टाइम्स बिगर देन द सन. तो आप सोचो कि सन के सामने द अर्थ वॉज लाइक अ स्मॉल डॉट, 1.3 मिलियन अर्थ सन में आ जाते थे, वैसे कितने सारे सन ये बिग स्टार में आ जाएंगे. तो अवर अर्थ कितना छोटा है. सो लाइक दिस वी आर जस्ट कंपेयरिंग दैट सन ऑल्सो लाइक अदर स्टार्स, ऑल ऑफ दीज आर स्टार्स, दे ऑल विल हैव अ लाइफ एंड अ डेथ. और द मोस्ट फेमस एक्साइटिंग फिनोमेना इज कि जब स्टार्स डाई दे एक्चुअली हैव समथिंग कॉल्ड एज अ एक्सप्लोजन एंड दे क्रिएट एक्सप्लोजन्स लाइक डिफरेंट नेबुलेस. सो दीज आर एक्सप्लोडिंग और a way in which the star is dying. So, tare jab mar jate hain, they explode like this and we are able to see beautiful patterns of death of stars. Abhi in stars mein se, chote chote gas ke clouds mein se, another new generation of stars are born, jise hum second, third generation stars bolte hain. To amara sun, aise hi koi to bhi bade stars marne ke baad, it form from the remnants of the previous star. And our sun is a second or a third generation star. But the most exciting thing, sky mein humne ek dekha hai, there is a Virgo, yani Kanya Ras mein, there is a very big, very bright object, jiska naam hai M87. Abhi ye M87 galaxy, they have been studying this galaxy since last 20 years. And this year, actually this year means 2020 mein, iska sabse beautiful detail analysis kiya, and what they found is there is a big galaxy that has been found over here. I'm so sorry, let me just pull that up. So this particular area that we see,
दिस इज एक्चुअली नथिंग बट इट्स अ ब्लैक होल एरिया. तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लैक होल है विच दे हैव फाउंड. और आपने लास्ट ईयर देखा होगा कि द फर्स्ट फोटोग्राफ ऑफ अ ब्लैक होल जो आया था दैट इज ऑफ दिस पर्टिकुलर गैलेक्सी. इसके अंदर में दे हैव फाउंड अ बिग ब्लैक होल. वो ब्लैक होल का वजन है अराउंड 6.5 बिलियन टाइम्स द मास ऑफ द सन. ये बहुत ही बड़ा ब्लैक होल, सुपर मैसिव ब्लैक होल है. सो लाइक दिस वी आर एबल टू सी लॉट्स ऑफ ब्लैक होल्स. तो ब्लैक होल यानी एग्जैक्टली क्या है? दे आर एक्सट्रीम ग्रेविटी और इसके आजू बाजू का ग्रेविटी सो स्ट्रॉन्ग कि स्पेस, पूरा स्पेस बेंड हो जाता है, कर्व हो जाता है और वहां से लाइट भी एस्केप नहीं होता है. तो फॉर एग्जाम्पल अगर अर्थ है, अर्थ को अगर हम कॉम्प्रेस करेंगे ना, अर्थ का एक्चुअली हम कॉम्प्रेस नहीं कर सकते हैं बट जस्ट फॉर आर्ग्यूमेंट से अगर अर्थ को हम स्क्वीज करेंगे और कितना स्क्वीज करेंगे तो 13,000 किलोमीटर के अर्थ को अगर मैं 1 इंच छोटा कर दूं, आई एम सेइंग अगेन 13,000 किलोमीटर बड़े अर्थ को अगर आप प्रेशर डाल के स्क्वीज कर दो, छोटा कर दो और कितना छोटा कर दो, अराउंड 1 इंच, तो अर्थ का ब्लैक होल हो सकता है. एक्चुअल में अपने आप तो ऐसा नहीं हो सकता बिकॉज अर्थ में उतना मास नहीं है बट बिग स्टार्स बिगर देन द सन दे गेट स्क्वीज्ड और कॉम्प्रेस्ड टू सो मच ड्यूरिंग इट्स डेथ कि उसका ब्लैक होल बन जाता है. एंड दैट इज व्हाट ब्लैक होल इज, वेरी वेरी स्ट्रेंज मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट जो हमें मालूम नहीं किया है. तो जस्ट अ क्विक रिविजन, हमने अर्थ पे से हमारा जर्नी स्टार्ट किया, वी वेंट टू सोलर सिस्टम. सोलर सिस्टम इज इन मिल्की वे. मिल्की वे जो है छोटे लोकल ग्रुप ऑफ गैलेक्सीज में है. लोकल ग्रुप ऑफ गैलेक्सीज सुपर क्लस्टर में है और वैसे बहुत सारे गैलेक्सी के क्लस्टर्स हमें दिखते हैं. तो इसका मैपिंग का काम इज राइट नाउ ऑन गोइंग एंड दिस हबल इज एबल टू गो थ्रू एंड लुक इन टू द पास्ट. अभी कितना पास्ट में वी आर एबल टू सी. सो द लाइट दैट इज कमिंग, वी नो राइट नाउ दैट यूनिवर्स इज एक्सपांडिंग एंड बिकॉज ऑफ दिस वी आर एबल टू सी कि अभी तो यूनिवर्स एक्सपांड हो रहा है, वी आर हियर प्रेजेंट डे. बट वेन वी लुक बैक इन टाइम हमें दिखता है कि 1 बिलियन ईयर्स पहले गैलेक्सीज और स्टार्स फॉर्म हो रहे थे, उसके पहले लाइट ही नहीं था और उसके पहले समथिंग कॉल्ड एज बिग बैंग हैपेंड. तो अभी हमारे ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमी से वी हैव फाउंड आउट कि कभी तो भी द यूनिवर्स स्टार्टेड विद समथिंग कॉल्ड अ बिग बैंग. वी डू नॉट नो वॉट इट इज, वाई इट इज, हाउ एग्जैक्टली इट हैपेंड, क्योंकि इसके पहले लाइट फॉर्म ही नहीं हुआ था. जब लाइट स्टार्टेड फॉर्मिंग ओवर हियर इन दिस एरिया, उसके बाद लाइट इज कमिंग एंड वी विल कैप्चर द लाइट, तो हमें पता चलेगा इधर क्या हो रहा है. और उसके पहले के टाइम इज कॉल्ड एज द डार्क एज, क्योंकि तभी लाइट था ही नहीं, इट वॉज प्योर एनर्जी. बट आगे क्या होने वाला है यूनिवर्स का, सो फॉर दैट राइट नाउ पीपल आर फाइंडिंग आउट दैट वॉट एवर वी सी इन द यूनिवर्स, ऑल गैलेक्सीज, वी कॉल दैट एज विजिबल मैटर. ये विजिबल मैटर है. अब ये विजिबल मैटर जो है, वी फाउंड आउट कि उसका मैप बनाना है. तो राइट नाउ दिस मैप दैट इज देयर, कंप्यूटर क्रिएटेड मैप ऑफ द यूनिवर्स, 27 बिलियन लाइट ईयर्स डायमीटर का मैप है. बट इसमें एक बहुत बहुत स्ट्रेंज थिंग है. व्हाट इज हैपनिंग, ऑल दीज गैलेक्सीज आर गोइंग अवे फ्रॉम ईच अदर एंड द यूनिवर्स इज एक्सपांडिंग फास्ट. तो हाउ इज इट पॉसिबल कि ये गैलेक्सीज आर रनिंग अवे सो फास्ट फ्रॉम ईच अदर. हम अभी इधर है, द बिग बैंग स्टार्टेड हियर एंड वी नो दैट गैलेक्सीज आर गोइंग फार अवे फ्रॉम ईच अदर. सो वॉट एवर वी आर एबल टू सी द विजिबल यूनिवर्स ओवर हियर, द विजिबल मैटर, इसका कितना अमाउंट है, सो दैट साइंटिस्ट आर कैलकुलेटिंग एंड वॉट दे हैव फाउंड दैट वॉट एवर वी आर एबल टू सी इन द यूनिवर्स राइट नाउ इज ओनली 5% ऑफ दैट मैटर. The reason why universe is expanding, universe has a spread हो रहा है, and the reason is something else. अभी वो something else क्या हो सकता है? तो right now there are 2 things. That one thing is called as a dark matter, and the other thing is called as a dark energy. So dark energy or dark matter together with visible matter, ये तीनों मिलके अभी current universe है, and this universe is expanding very fast. और फास्ट एक्सपांशन यूनिवर्स में द मैटर विच इज विजिबल इज ओनली दिस मच. तो अगर यूनिवर्स इतना फास्ट एक्सपांड हो रहा है, इट कैन नॉट हैपन ओनली इफ विजिबल मैटर प्रेजेंट है.
उसका एक्सपांशन का एक जो कैलकुलेशन है उसके लिए, उस स्पीड का एक्सपांशन होने के लिए देयर हैज टू बी समथिंग एल्स, और वो समथिंग एल्स है डार्क मैटर और डार्क एनर्जी। तो अभी इस पे रिसर्च चल रहा है कि व्हाट इज डार्क मैटर, हाउ टू आइडेंटिफाई दैट, व्हाट इज डार्क एनर्जी, हाउ टू आइडेंटिफाई दैट। तो ये तीनों एलिमेंट मिलके अभी हमारे यूनिवर्स है। तो राइट नाउ दिस इज द स्टेज ऑफ आवर यूनिवर्स। आई एम श्योर दैट यू विल हैव लॉट ऑफ क्वेश्चंस, बट वी स्टिल हैव लॉट ऑफ टाइम टू गेट द आंसर। तो आई विल स्टॉप माय प्रेजेंटेशन हियर नाउ, क्योंकि अभी तक हमारा जो कॉस्मिक जर्नी है हमने स्टार्ट किया फ्रॉम द माइक्रोस्कोपिक वर्ल्ड, इंसान के स्किन से, एंड देन वी आर नाउ गॉन टू द एक्सपांस ऑफ द यूनिवर्स। तो हियर आई विल जस्ट स्टॉप दिस एंड नाउ आई कैन गो अहेड एंड स्टार्ट टेकिंग सम क्वेश्चंस। सो आई वुड रिक्वेस्ट इफ यू गाइस हैव क्वेश्चंस यू कैन जस्ट कम वन बाय वन, और हम वो क्वेश्चंस को वी विल ट्राई टू आंसर देम। So hope you guys like the cosmic journey, a very interesting journey in space. Parimal ji. Yes sir, bolie. Thank you for fantastic view graphs, fantastic journey, compliments, and thank you very much for this journey. And there may be hundreds of questions, but many things we could learn. So I don't want to go into much complication, but it was so fantastic and clear that we learned a lot. Thank you very much for that. Welcome, sir. And it is my pleasure, because what I want to see is that this journey 20-25 years pehle maine khud dekha tha. And the point is ki what is the excitement? So stargazing, aapko raat ko sky mein jaake kyun karna hai? That is because इस सब के answers आप मिल सकते हैं, आपको ये search करने हैं। So that is the reason this is a very exciting journey. And हमारे questions answer करूंगा मैं, उसके बाद में I just want to quickly show कि अगर आपको stargazing start करना है तो क्या करना चाहिए। जरूर thank you. So I'll quickly explain that as well. But before that, presentation related कुछ questions है किसी को? Yeah, very quick query. Mask कैसे मास्क? So mask कोई भी चीज का है that is made up of different types of atoms. So atoms में atoms का constitution क्या है? So the smaller things जो हम school में पढ़ते हैं कि there is a nucleus जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, तो मेनली द पार्टिकल्स प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन दे क्रिएट मास, एंड वी आल्सो हैव इलेक्ट्रॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन्स एटम न्यूक्लियस के अराउंड घूमते हैं, तो इलेक्ट्रॉन का नेग्लिजिबल मास होता है, बट प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास ज्यादा है न्यूक्लियस में। सो न्यूक्लियस इज द वन दैट गिव्स द मास, बट दिस इज एट अ हाई लेवल। इससे भी डिटेल्ड वी हैव फाउंड कि देयर इज समथिंग कॉल्ड एज क्वार्क्स, जिससे प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स बनते हैं। So there is a whole family of quarks, 6 different families of quarks, and one of the particles we found recently was called as a boson. So aise alag alag particles hai which are responsible to create mass of any object. So jo bhi cheez visible matter hai which is made up of atoms and protons, neutrons, they will have some mass. So this is what we know as our current science. But there is also new theory जो है, जो बोलते हैं कि डार्क मैटर है, वो डार्क मैटर भी कुछ एंटी मैटर से बना होगा, उसमें भी कुछ एंटी प्रोटॉन्स होंगे, एंटी न्यूक्लियस होगा, और देर माइट बी डार्क एनर्जी जिसके बारे में राइट नाउ वी डोंट हैव एनी इंफॉर्मेशन कि उसका मास या उसका ग्रेविटी पे इफेक्ट क्यों होता है। सो दैट इज समथिंग दैट वी आर येट टू फाइंड द आंसर। So I'm not sure I have all the answers, but this is what protons and neutrons in nucleus, they create mass of objects. Yeah, thank you. Yes, sir. Any other student, any question, please? Sir, thank you, sir. Such a nice, wonderful presentation, sir. Such a nice talk, sir. Okay, thank you so much. I request to participants, all participants, any question, if you have any question, please ask. Sir? Yes, bolo. Yes, bolo. Ab
हिंदी गुजराती इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में पूछ सकते हैं, नो लैंग्वेज बैरियर। सर वो जो शुरुआत में आपने जो इन्फॉर्मेशन दी थी अबाउट ह्यूमन स्किन, तब मैंने ज्वाइन ही नहीं किया था तो मुझे पता नहीं है। सो एक्चुअली मैं क्या करूंगा, क्विकली आई विल जस्ट गो थ्रू द स्लाइड्स वंस फास्ट, मैं उसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, बट दिस इज जस्ट टू शो कि वो जर्नी जो हमने किया था, हमने यहां से स्टार्ट किया था। ये जो है ये स्किन है हमारा, हमारा जो हाथ और द स्किन, अवर बॉडी इज मेड अप ऑफ, ये स्किन है। सो मैं क्विकली ये जर्नी स्लाइड्स के थ्रू पास ऑन करूंगा सो दैट वी कैन हैव अ क्विक लुक एट। सो दिस इज द सेल्स ऑफ अवर स्किन, उसके बाद ये हमारा स्किन दिख रहा है अभी, दिस इज एक्चुअल स्किन एट अ हाई लेवल। उसके बाद में वी वेंट टू द हैंड, इस हाथ में से हमने देखा था स्किन के डिटेल्स, उससे देन वी वेंट टू द मैन, जिस आदमी का स्किन हम देख रहे थे। ओके देन वी सॉ दैट वी आर गोइंग अहेड इन टाइम, ओके अनदर जंप ऑफ 10। अभी वो आदमी भी नहीं दिख रहा है, वो स्किन भी नहीं दिख रहा है, कुछ वी कैनॉट सी एनीथिंग। देन वी गो टू द मैग्निफाइड वर्जन, उसके बाद वी गो अहेड अगेन, दिस इज द सिटी दिख रहा है अभी हमें, अभी हमें अर्थ दिख रहा है, अर्थ के इधर यहां पे सिटी है। उसके बाद वी गो अहेड, अभी अर्थ पूरा दिखने लगा है, उसके बाद अर्थ अभी ग्रीन स्क्वायर में दिख रहा है, उसके बाद अभी अर्थ गायब हो रहा है ऑलमोस्ट, मून का ऑर्बिट है, उसके बाद वी हैव अर्थ का ऑर्बिट अराउंड द सन, उसके बाद वी हैव अर्थ ऑर्बिट, वीनस ऑर्बिट और मार्स ऑर्बिट, उसके बाद वी हैव द सन, सन के अराउंड हमें जुपिटर सॉरी मार्स है आई एम सॉरी मर्क्यूरी है, फिर वीनस है, उसके बाद अर्थ है, मार्स है, फिर जुपिटर है। सो ऑल दीज थिंग्स, ये हमारा इनर सोलर सिस्टम दिख रहा है अभी हमें। उसके बाद हमने देखा ये सन, सन के बाद में अभी है जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो, ये हमारा आउटर सोलर सिस्टम है। उसके भी बाहर आउटर सोलर सिस्टम प्लूटो के ऑर्बिट के बाहर देयर इज अ बिग क्लाउड कॉल्ड एज ऊट्स क्लाउड और काइपर एस्ट्रॉइड बेल्ट, यहां से कॉमेट्स आते हैं और एस्ट्रॉइड्स आते हैं। I understand now. Okay, great. So, इसी तरह से this is the solar system जो है, and उसके बाद में solar system किस में है, बहुत सारे stars में, और ये सब stars मिलके they form something called as the galaxy, और वो galaxy is called as the Milky Way galaxy, और ऐसे बहुत सारे हजारों galaxies है universe में। Hubble Space Telescope का नाम का एक telescope है जो इन सब galaxies का map बना रहा है, और छोटे से मैप में यू कैन सी थाउजेंड्स ऑफ गैलेक्सीज। तो अभी सब गैलेक्सीज का स्टडी करते हैं, और वो स्टडी में हम क्या देखते हैं कि स्टार्स का भी ह्यूमन की तरह दे आर बॉर्न, दे लिव एंड दे डाई। सो लाइक दिस बड़े बड़े साइज के स्टार्स भी हैं, उनका भी डेथ हो जाता है, वो मर जाते हैं, तो देर इज अ बिग एक्सप्लोजन जिसको हम सुपरनोवास भी बोलते हैं। तो ऐसे बहुत सारे स्टार डेथ्स हो जाते हैं, सम ऑफ द स्टार डेथ्स में हम ब्लैक होल्स फाइंड आउट करते हैं, और ऑल ऑफ दीज थिंग्स यूनिवर्स में है, और यूनिवर्स कितना बड़ा है जो विजिबल है, बट देर इज ऑल्सो समथिंग विच इज नॉट विजिबल, इसका अभी स्टडी बाकी है। सो दिस इज इन शॉर्ट जो हमने गैलेक्सीज का इंफॉर्मेशन देखा। अभी व्हाट आई एम गोइंग टू क्विकली डू इज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि अगर आपको स्टार गेजिंग करना है एक्चुअली, वो स्टार गेजिंग आप कैसे कर सकते हैं, तो आप ये नोट डाउन कर लो, बहुत सारे एप्लीकेशंस अभी कंप्यूटर पे अवेलेबल है, तो मैंने यहाँ चार एप्लीकेशंस का नाम दिया है। एक तो है stellarium.org, ये डेस्कटॉप पे है, कंप्यूटर पे आप देख सकते हो, उसका मोबाइल वर्जन भी एक आता है। फिर दूसरा ऐप है स्काई व्यू नाम का एक ऐप है जो मोबाइल पे देख सकते हो, और स्टार वॉक 2 नाम का एक एंड्रॉइड ऐप है, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये सब एप्लीकेशन डाउनलोड करके आपको स्टार गेजिंग आप स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको क्विकली एक छोटा सा डेमो दिखाने वाला हूं, स्टेलेरियम एप्लीकेशन का डेमो।
और वो टेलीग्राम एप्लीकेशन जब आप डाउनलोड करेंगे तो आपको ये कैसे दिखेगा और उसमें आप क्या क्या कर सकते हैं. सो लेट्स क्विकली हैव अ लुक ऑफ एट स्टेलेरियम. सो दिस इज हाउ द स्टेलेरियम लुक्स लाइक. जब स्टेलेरियम ओपन हो जाता है तो यहाँ पे आपको उसके दो मेनू कार्ड्स आएंगे. वो मेनू कार्ड्स को आप लॉक कर दो. सबसे फर्स्ट यू हैव टू ओपन द लोकेशन विंडो और उसमें आपका जो भी लोकेशन होगा वो आप टाइप करके डाल सकते हो, या तो फिर गेट लोकेशन फ्रॉम नेटवर्क. अगर मोबाइल है तो नेटवर्क में डाल दो तो ऑटोमेटिकली आपका लोकेशन ट्रैक होगा. अभी मैं हूं पुणे सिटी में, महाराष्ट्र में, तो मेरा लोकेशन पुणे आ रहा है. बट आप अगर कहीं दूसरी जगह पे हो तो यू कैन यूज दिस एप्लीकेशन एनीवेयर ऑन अर्थ. उसके बाद में द सेकेंड थिंग इज, ये एप्लीकेशन होने के बाद आप उसको स्क्रोल और जूम कर सकते हो. तो उसके अंदर यू कैन सी द लैंडस्केप. आप माउस से उसको गोल घुमा सकते हो. अभी स्काई में क्या क्या दिख रहा है, तो अभी स्काई में टाइम इज 18th June 4:16 और अभी सन इज इन द स्काई. उसके बाद द मून इज इन द स्काई और ऐसे इन दिस आई कैन प्ले. तो इसके ऑप्शंस है, आप उसको फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हो कि सन अभी किस डायरेक्शन में जा रहा है, वेस्ट में जा रहा है, थोड़ी देर में वो सेट हो जाएगा. तो यू कैन प्ले विद दिस एप्लीकेशन कॉल्ड स्टेलेरियम. और जैसे ही रात पड़ने लगती है तो यू कैन सी लॉट्स ऑफ स्टार्स. इन स्टार्स के सब नेम्स दे दिए हैं, तो यहां से यू कैन आइडेंटिफाई द स्टार्स, द नेम्स, एंड यू कैन गेट इंफॉर्मेशन ऑफ एवरीथिंग. तो जैसे ही आप ऑब्जेक्ट पे क्लिक करोगे उस ऑब्जेक्ट की सब इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है. अनदर ब्यूटीफुल थिंग इज, नीचे में देयर इज अ ऑप्शन स्टार्स के पैटर्न्स कैसे हैं. तो दीज आर द पैटर्न्स. तो ये जब आप क्लिक करोगे तो कॉन्स्टेलेशन पैटर्न्स आपको पता चलेगा, कॉन्स्टेलेशन कौन से कैसे दिखते हैं. अभी इन कॉन्स्टेलेशन के स्टोरीज भी है, तो उसके डिटेल्स उनके नेम्स के साथ यू कैन एनेबल दिस स्टोरीज और आपको पता चलेगा. देखो अभी सिंह राश, तो सिंह राश कैसे दिखता है, सिंह शेप का स्टार्स है. तो ये स्टार्स में निकाल दूं तो मुझे पता नहीं चलेगा कि ये कौन से स्टार्स है. बट अगर मैं एनेबल कर दूं तो आई कैन एक्चुअली सी ये सिंह शेप का स्टार पैटर्न है. सो दिस इज कॉल्ड एज अ कॉन्स्टेलेशन, तारका समूह हम इसे बोलते हैं. ऐसे देर आर 88 कॉन्स्टेलेशंस पूरे नाइट स्काई में. ऐसे बहुत सारे कॉन्स्टेलेशंस हम देख सकते हैं और यहां से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं वो कॉन्स्टेलेशंस. तो आई वुड सजेस्ट आप ये स्टेलेरियम नाम का ऐप जो है वो डाउनलोड कीजिए. उसमें आप लोकेशन में आपका लोकेशन डालिए. उसके अंदर देयर आर लॉट्स ऑफ ऑप्शंस, ये ऑप्शंस आप एक्सप्लोर कर सकते हैं. और यहाँ पे द बेस्ट थिंग इज कि आपको टाइम आगे पीछे फास्ट फॉरवर्ड चाहिए वैसा कर सकते हैं. लेट्स से अभी मुझे देखना है आज का टाइम, ये अभी का टाइम है, अभी सन है स्काई में, थोड़ी देर में वो सेट होने वाला है. ओके, सेट हो गया. उसके बाद ईस्ट में से आज रात को जुपिटर और सैटर्न राइज होने वाले हैं. तो अभी हम देखते हैं टाइम फॉरवर्ड करके कितने बजे वो राइज होने वाले हैं. लेट्स सी दैट. तो आप देखोगे कि ये सब राइज हो रहे हैं. हाँ, अभी देखो सैटर्न राइज हुआ. ये कितने बजे, अराउंड 10:30 रात को सैटर्न राइज हो रहा है. ओके, लेट इट राइज नाउ. आई विल गो इवन फर्दर. ओ, रात को बरोबर 11:30 जुपिटर भी राइज हो रहा है. तो अगर आप रात को जाके देखोगे स्काई में तो यू विल बी एबल टू सी जुपिटर सैटर्न. अभी आपको अगर प्लैनेट पता चल गया, यू कैन गेट ऑल इन्फॉर्मेशन अबाउट प्लैनेट. इसको अगर आप लॉक कर दोगे, देयर इज एन ऑप्शन, और उसको आप जूम कर सकते हो. तो मैं सैटर्न पे अगर जूम करता हूं तो देखो मुझे सैटर्न कैसे अभी दिख रहा है, ऐसा दिखेगा. और उसके अराउंड ये उसके मून है. All these white dots, they are the moons of the planet. They go around Saturn. So like this, you can actually watch Saturn, its moons. Like this, you can also watch, let's say, I want to see Jupiter. So, main Jupiter bhi dekh sakta hu. Kaise dikhega? So now you can see Jupiter planet. See, it looks so nice. And uske baad mein, uske bright four moons also you are able to see. And अगर मैं उसको टाइम ट्रैकिंग करूं तो आई कैन सी इन सम टाइम 2 घंटे बाद उसके मून्स कैसे ट्रैक होंगे. तो अर्थ पे से जैसे हम देखते हैं द प्लैनेट जुपिटर इज रोटेटिंग एंड द मून्स आर आल्सो गोइंग अराउंड जुपिटर. ये सब हम इंफॉर्मेशन ट्रैक करके हम ये देख सकते हैं कि जुपिटर के अराउंड उसके मून्स कैसे घूमते हैं. लाइक दिस.
आई कैन गो अहेड इन फ्यूचर मीन पास्ट, आपको जो टाइम में आपको जाना चाहिए आप जाके देख सकते हैं. सो फॉर एग्जाम्पल मैं जाके देखना चाहता हूँ अभी दिसंबर महीने में, दिसंबर 22 तारीख को या दिसंबर 25 तारीख 26 तारीख को जुपिटर कैसे दिखेगा. तो शाम को 7 बजे जुपिटर दिसंबर को ऐसा दिखने वाला है. सो आई कैन एक्चुअली गो अहेड एंड फाइंड आउट लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन यूजिंग दिस ऐप कॉल्ड स्टेलेरियम और आई कैन प्ले अराउंड विद दिस ऐप. तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल ऐप है. ये ऐप का आप यूज करके यू कैन एक्चुअली गो अहेड एंड प्ले अराउंड विद द ऐप. सो दिस इज वन ऑफ द वेरी ब्यूटीफुल ऐप्स कॉल्ड स्टेलेरियम. आप इसका प्लीज नोट कर दीजिए. यू कैन गो टू द वेबसाइट stellarium.org. वहां से दिस डेस्कटॉप वर्जन इसका फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप अभी डाउनलोड करके यूज कर सकते हो. दूसरा फ्री ऐप है स्काई व्यू ऐप, तीसरा है स्टार वॉक ऐप. ये सब ऐप आप डाउनलोड करके चाहिए तो यूज कर सकते हो फॉर स्टार गेजिंग. अभी वंस यू हैव डन स्टार गेजिंग उसके बाद यू कैन इवन गो फॉर लेट्स से एमेच्योर फोटोग्राफी, टेलीस्कोप बनाना, टेलीस्कोप में से देखना, एंड यू कैन डू सम अमाउंट्स ऑफ फोटोग्राफी. तो फोटोग्राफी में से या छोटे टेलीस्कोप में से आप स्काई देखोगे तो मून ऐसा दिखेगा, मून के क्रेटर्स आपको दिखेंगे. यू कैन सी लॉट्स ऑफ दीज डॉट्स, स्मॉल सर्कुलर बबल्स, दे आर एक्चुअली द वैलीज एंड माउंटेन्स ऑन द मून. तो आपको ये सब दिख सकता है. अभी छोटे टेलीस्कोप में से क्या दिख सकता है, तो छोटे टेलीस्कोप में से यू कैन सी जुपिटर लाइक दिस, जुपिटर के मून दिखते हैं, सैटर्न, सैटर्न उसके मून दिखते हैं, यू कैन सी अवर अर्थ मून. और स्पेशल फिल्टर यूज करके हम सन का टेलीस्कोप, एक अलग टेलीस्कोप होता है, वो देख के हम सनस्पॉट्स का स्टडी कर सकते हैं. ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स का स्टडी कर सकते हो. अदर देन दैट यू कैन वॉच एक्लिप्स, अलग अलग टाइप के एक्लिप्स का ऑब्जर्वेशन कर सकते हो आप, सूर्य ग्रहण का एक ऑब्जर्वेशन कर सकते हो आप. उसके बाद में डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनुअलर एक्लिप्स जो है, अभी आप देखते हो कि नाइट स्काई है, तो नाइट स्काई में आपको सिर्फ स्टार्स दिखते हैं, बट आप ऐप जब यूज करोगे तो विद द ऐप यू कैन आइडेंटिफाई द कॉन्स्टेलेशन. अभी जिसको स्टार गेजिंग मालूम है वो पता चलेगा कि अच्छा ये मृग नक्षत्र है, तो वैसे पता नहीं चलेगा, बट यू कैन आइडेंटिफाई ओरियन कॉन्स्टेलेशन. यहाँ पे वृषभ राश दिख रहा है, यहाँ पे वीनस प्लैनेट दिख रहा है. बट इसी का अगर आप टाइम फोटोग्राफी करोगे तो यू कैन डू टाइम फोटोग्राफी लाइक दिस. तो देखिए स्टार्स है, उसका आप कॉन्स्टेलेशन आइडेंटिफाई करो, उसके बाद उसका मैपिंग करो, उसका ट्रेलिंग कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स. ये मिल्की वे गैलेक्सी आपको दिख सकता है, वो मिल्की वे गैलेक्सी के भी स्टार ट्रेल्स कर सकते हो विच इज लाइक दिस. उसके बाद में यू कैन डू खत्म होगा सॉरी. सो ऐसे हम मिल्की वे अलग अलग ऑब्जेक्ट्स का ये आप ट्रैकिंग कर सकते हो, ऐसे फोटोग्राफी कर सकते हो. सो आई एम नॉट गोइंग इनटू डिटेल्स ऑफ दीज थिंग्स, बट विद दिस यू कैन एक्चुअली स्टार्ट प्लानिंग योर एस्ट्रोनॉमिकल सेशंस. अभी तो बारिश है तो यू मे नॉट बी एबल टू सी, बट जैसे आपका बारिश सीजन खत्म होगा यू विल बी एबल टू सी लॉट्स ऑफ स्टार्स. सो आई वुड सजेस्ट आप ऐसे जाके मिल्की वे गैलेक्सी को देख सकते हो. सो गाइज दिस इज द एंड ऑफ द प्रेजेंटेशन. होप आपको ये सब मिल्की वे स्टार्स सब गैलेक्सीज में मजा आया होगा. एंड आई वुड सजेस्ट अगर आपको कुछ क्वेश्चन है तो आप अभी भी पूछ सकते हो. अगर यू डोंट हैव एनी क्वेश्चंस देन वी कैन कॉल इट एज द एंड ऑफ द सेशन. सो एनी मोर क्वेश्चंस या आंसर्स या कुछ है आपको सर? राइट, हाँ बोलिए सर. आई हैव अ क्वेश्चन. Can we think about extraterrestrial life like aliens and life? Definitely aliens तो हो सकते हैं, but आपने देखा कि problem ऐसा कि universe इतना बड़ा है कि let's say for example आपका discussion के लिए कि there is a alien और वो intelligent life है और वो सन के नियरेस्ट स्टार के पास है. अभी सन का नियरेस्ट स्टार जो है उसका नाम है प्रोक्सिमा सेंटोरी. वो 4 light years हमारे अर्थ से दूर है. तो अगर आप यहां से एलियन को मैसेज भेजोगे, हेलो एलियन आई एम देयर, तो वो मैसेज वहां पे कब पहुंचेगा? 4 साल बाद, क्योंकि कम्युनिकेशन हैपेंस थ्रू रेडियो वेव्स. रेडियो वेव्स लाइट की स्पीड से ही जाते हैं. द फास्टेस्ट थिंग दैट कैन ट्रेवल इज स्पीड, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. तो रेडियो वेव्स आर सेम थिंग.
तो वो जब आपका हेलो उधर पहुंचने को 4 साल लगेगा, दे हैव टू अंडरस्टैंड कि हाँ बाबा अर्थ पीपल आर कॉलिंग हेलो, वो भी हेलो बोलेंगे, तो उनका हेलो वापस आपके पास आने को इट विल टेक 4 years, तो आपका तो हाय हेलो करने में ही 8 साल चले जाएंगे. सो व्हाट वी अंडरस्टैंड इज एलियंस या ऐसा कुछ अदर लाइफ फॉर्म्स हो सकते हैं डेफिनेटली, बट मे बी हमारा जो टेक्नोलॉजी है अभी वो टेक्नोलॉजी इनसफिशिएंट है. सो मे बी हमारा टेक्नोलॉजी जो एडवांस होगा तो वी माइट बी एबल टू आइडेंटिफाई दोज एलियंस और कम्युनिकेट विद देम. बट एक बात तो जरूर है कि इतने बड़े यूनिवर्स में डेफिनेटली देर इज अ हाई चांस दैट अ इंटेलिजेंट लाइफ कैन बी प्रेजेंट बिकॉज द यूनिवर्स इज टू ह्यूज और इतने सारे ऑप्शंस हैं, अदर सोलर सिस्टम्स हमें मिले हैं जहां पे लाइफ हो सकता है 100%. सो टू आंसर योर क्वेश्चन, यस एलियंस पॉसिबिलिटी है, बट हमारे लाइफ टाइम में कैन वी मेक दैट टेक्नोलॉजी, वी आर स्टिल स्ट्रगलिंग फॉर दैट, पॉसिबली यस. And sir, I have one another question too. That European people, like European government, have their own particle research department called CERN. So, are India have any department like this? Or because I haven't heard about it, so if you can answer. So I am not particularly aware of any Indian institute where we have particle accelerator. क्योंकि उसका वो सेटअप करना इज अ वेरी ह्यूज कॉस्ट. राइट नाउ द बेस्ट थिंग पीपल आर डूइंग इज देयर आर लॉट ऑफ ग्लोबल प्रोजेक्ट्स. तो बहुत सारे ग्लोबल साइंटिस्ट कम टुगेदर एंड दे वर्क ऑन द सर्न एक्सेलरेटर, या तो फिर जर्मनी है, ऑस्ट्रेलिया है, अलग अलग जगह पे ऑलरेडी है. व्हाट आई एम अवेयर ऑफ राइट नाउ इज की देयर इज अ ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर लाइगो नाम का एक बड़े बड़े इंस्ट्रूमेंट्स है, एंड इंडिया इज एक्चुअली गिविंग अ बिग कॉन्ट्रीब्यूशन in helping detection of those gravitational waves. So, India mein there is an institute called as IUCA. Wo IUCA mein se bahut sare hamare astronomers hai jo LIGO gravitational wave detector mein research kar rahe hai. So, Indian people with Indian Institute of Astrophysics Bangalore, they are actually contributing towards the LIGO experiment. So, particle accelerator ka to I am not aware if India, I'm not sure, is doing any experiment in that region, but gravitational wave detection may definitely we are doing something. Okay, so any further questions? Any questions, participants, please? आपको कोई question है? हाँ पूछिए please. Sir, where I can get the applications and telescopes? ओके, सो आई वुड सजेस्ट आप टेलीस्कोप पहले लेने के पहले यू स्टार्ट आइडेंटिफाइंग द नाइट स्काई, क्योंकि प्रॉब्लम कैसा है, लोग टेलीस्कोप लेते हैं एंड देन यू डोंट नो व्हाट टू लुक विद द टेलीस्कोप एंड हाउ टू यूज द टेलीस्कोप. सो बेस्ट थिंग पहले आप स्टार्स प्लैनेट्स आइडेंटिफाई कर लो. वंस यू कैन आइडेंटिफाई कि आज रात को जुपिटर कितने बजे दिखने वाला है, अगर आपको पता चल गया देन यू कैन गो एंड बाय अ टेलीस्कोप. एंड टू बाय अ टेलीस्कोप देर आर सम वेबसाइट्स अवेलेबल. Also, there are some amateur astronomer association भी है अलग अलग जगह पे. अहमदाबाद में भी क्लब है, एस्ट्रो क्लब है, पुणे में है, मुंबई में है. तो आई वुड सजेस्ट कि आपके आजू बाजू के एस्ट्रो क्लब रहेगा, एस्ट्रोनॉमी क्लब, वहां पे आप ज्वाइन होइए. ट्राई टू यूज उनके पास टेलीस्कोप्स ऑलरेडी है, उसमें से आप पहले देखिए कैसे दिखता है. वंस यू आर सीइंग दैट कि मून कैसे दिखेगा, प्लैनेट कैसे दिखेगा, देन यू बाय अ टेलीस्कोप. So I would suggest first step start learning stars, second step join an astronomy club or places like Science Center, they will help you with that, and third is then you look through a telescope first, or fourth point is you buy a telescope. So directly telescope buy mat kijiye kyunki wo kharab ho jayega, aapko malum nahi padega how to use it. Okay, yes sir. Any other? Okay, I think most of them are bahut interesting topic hai aaj ka aur sir ne bhi bahut achhi tarah se ye jo demo dikhaya I think very good excellent sir student any question Deepali sir any question are you asking
asking some questions related on this topic? No, I'm not asking questions. No, no particular question. No, no. Sir, I think we conclude our session, sir. Sir, such sir, a informative, wonderful. Yes, yes, Tushar, please. Sir, I like one question arised. Yes. Puchhe. Sir, what's the reason behind our gravitational force? I mean, what's the reason behind our Earth gravitational force? Actual reason of this force called mass, and in formula even we consider mass only, but sir, anywhere this motion matters or not? Which motion you are saying? Earth is rotating around the sun and even okay. In the universe, in the whole universe. Right. So what the definition is, ki koi bhi cheez that is made up of atoms, okay? Those atoms mein protons, neutrons, jo hai, they will have a mass. Mass yane wazan. And anything that is energy, the mass is a form of energy. So energy is the main thing. Uska hi ek form is mass ya particles. So just like photon hai, light ka photon hum bolte hai, that sometimes is considered as a particle, sometimes it is considered as a wave. So aise bahut sare things hai because of quantum mechanics or atoms. Inka saath mein mila ke, the force which is called as gravity is created. So gravity, jo sun ka gravity hai, jo bhi mass rahega, any mass object or massive object will create gravity. Or chote objects will be captured in the gravitational force of bade objects. So for example, Earth jo sun ke around ghumta hai, that is because Earth ka bhi khud ka gravity hai. But Earth ke gravity ke around, moon is going around Earth. But Earth and moon both together are captured under the gravity of a bigger object, which is sun. And sun and whole solar system is captured under the gravity of even a bigger object, which is Milky Way. Waise hi sabse bade objects kya hai, we don't know those yet. So this is one thing about mass and gravity. The other thing jo aap bol rahe ho ki Earth khud around ghum raha hai, khud ke around. So because of that, Earth ke center mein there is a molten core, iron ore ka core hai, jo molten hai. So koi bhi Earth ka object, Earth jo gol ghum raha hai, because of its own motion around itself, there is a magnetic field which is created around Earth. So there are different types of forces that are created. Gravitational force hai, magnetic force hai, which are nothing but interaction of quantum mechanics or gravitation. So iska study abhi bhi chalu hai to create one theory jo all universe ko explain karega. So people are still searching for such a theory right now. Uska single answer nahi hai hamare paas. Hum alag alag gravity ko define karte hai, alag magnetic force ko define karte hai. But all forces together, uska ek theory which is called as a grand unified theory, uska kaam abhi bhi chalu hai. So that's a long answer to your question. Yeah, thank you sir, thank you so much sir. Yep, thank yes you. Sir, anything else, any other? No, so I think so sir, I think we wind up our session sir. Sir, thank you so much for such an informative, wonderful, excellent presentation, sir. Such a brief technical session, sir. I think I got a lot of things regarding the cosmic and power of 10 and such a. Also, I request all participants and other our science communicator who are joining session. We have a Cosmic Voyage movie and hum log chalate the pehle IMAX mein hamare. तो ये YouTube में भी अवेलेबल है. तो सर ने तो आज बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया, पर आपको थोड़ा एंटरटेनमेंट करना है तो वो मूवी भी आप देख सकते हो, पावर ऑफ टेम कॉस्मिक वॉइज. सो फॉर द पर्टिकुलर टुडे सर, आई एम वेरी मच थैंकफुल टू यू सर ऑन बिहाफ ऑफ गुजरात साइंस सिटी डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. और वेरी मच थैंकफुल टू आयुका पुणे, जो आपने एक अच्छा ब्रीफ दिया, आपका एक सपोर्ट रहा है साइंस सिटी को स्काई ऑब्जर्वेशन में.
I remember till yes. we were together जब हम mercury का transit हुआ था sun yes sir yes sir yes sir तभी वो हमने बहुत सही दिखा था sun city ने amazing पूरा setup किया था and yeah. I remember कि almost more than 1,000 school students आके देख के गए थे sun yes, city में yes, सर काफी लोग आपका पूछते रहते हैं, काफी दो तीन लोगों ने नंबर भी मेरे मैंने शेयर किया है कुछ लोगों के साथ में, तो दे विल कॉन्टेक्ट यू सर. बट टुडे सर थैंक यू सो मच फॉर वंडरफुल प्रेजेंटेशन सर. थैंक यू सो मच ऑल पार्टिसिपेंट. थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग एंड प्रेजेंटिंग इन सेशन ऑन बिहाफ ऑफ गुजरात साइंस सिटी. थैंक यू सो मच वंस अगेन. थैंक यू ऑल. थैंक यू ऑल एंड प्लीज डू स्टार गेजिंग. So bye. Yes, sir. Signing off now. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you.